अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरे पास ये HP एक लैपटॉप है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये पावर ऑन नहीं करता, ना बैटरी से ना चार्जर से। तो अभी हम इसे चेक करते हैं कि इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। बैटरी इसमें लगी हुई है, तो मैं इसे चार्जर से पावर देता हूँ। ये इसके लिए मैंने DC पावर सप्लाई का इस्तेमाल किया ताकि हमें फॉल्ट फाइंडिंग में आसानी रहे। तो आप देखेंगे कि जैसे ही मैं इसका जो DC जैक है वो लैपटॉप में प्लग करता हूँ, तो जो DC पावर सप्लाई है वो एम्पेयर क्या दिखाती है, ये देखिएगा ज़रा करंट इसका 3.21 और ये 0.8, मतलब वोल्टेज ड्रॉप हो जा रहे हैं और एम्पेयर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इसका मतलब है कि लैपटॉप का बोर्ड के अंदर से जो 19 वोल्टेज की लाइन है वो शॉर्ट है। तो इसमें सम टाइम ये बैटरी निकाल के एक मरतबा चेक कर लेते हैं। इसमें जो शॉर्ट हो जाता है वो इसमें हो सकता है से हाई वोल्टेज मिले हों कुछ चार्जर की प्रॉब्लम की वजह से, तो इसका जो सर्किट प्रोटेक्शन डायोड है वो जल गया हो, या इसमें भी मोस्टफिट या किसी कैपेसिटर में लीकेज होगी हो, तो इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। इससे दोबारा सेम प्रॉब्लम है। मुझे कंफर्म हो गया कि इसके अंदर की प्रॉब्लम है अब मदरबोर्ड में। तो अभी हम इसे डीअसेंबल करते हैं। सबसे पहले तो इसकी 19 वोल्टेज की शॉर्ट देखेंगे कि वो ये नॉर्मल है। शायद इसका हीट सिंक वगैरह में कहीं से कुछ शॉर्ट हो गया। ये मदरबोर्ड तो फ़िलहाल नॉर्मल दिखा रहा है, कि मतलब इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं एक मतलब इसे मल्टीमीटर इसके चेक कर लेता हूँ डायोड, लेकिन अगर वो शॉर्ट होते तो इसने दिखा देने थे। चलें बाहर देखते हैं, वरना इसका हमें हर सेक्शन अलग से ओपन करके देखना पड़ेगा कि शॉर्टेज है कि इसमें। कोई भी नहीं, नॉर्मल है। तो मैं इसका अभी एस्टिमेटिक निकाल लेता हूँ।
ताकि उससे हम इसकी प्रॉब्लम का, इसके जो 19 वोल्टेज हैं चार्जिंग के वो अलग कर सकते हैं, प्रोसेसर के, ग्राफिक के 5 वोल्ट 3 वोल्ट के अलग अलग। हम जब जंपर ओपन करेंगे तो हमें आसानी से ये मिल जाएगा कि किस सेक्शन में क्या कौन सा कंपोनेंट जो है वो डैमेज है। तो मैं इसका एस्टिमेटिक ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें जो इसका पार्ट नंबर है ये आपको दिखा देता हूँ। इसका पार्ट नंबर, ये इसका मॉडल है, अगर आपको दिख जाए U81। तो इसका कंप्लीट पार्ट नंबर भी यहाँ कहीं लिखा होगा। ये इसका कंप्लीट मदरबोर्ड का नंबर है, ये लिखा हुआ। तो ये U81 से मैं इसे रिसर्च करता हूँ, ये मुझे मिल गया। तो जो सबसे पहले मैं इसका चेक करूँगा, इसका जो है ना वो करंट सेंस रजिस्टर को ओपन करके या उससे पहले मॉसफेट को ओपन करके कि वोल्ट शॉर्टेज जो है वो नेक्स्ट में है, मतलब अगले मदरबोर्ड में है या पीछे ही है इसके चार्जर के सेक्शन में। तो मुझे इसे आसानी से इसका पार्ट नंबर मिल गया है मॉसफेट का। मेरे ख्याल से यही इसका होगा। नॉर्मली यही मॉसफेट करंट सेंस रजिस्टर से पहले लगा होता है। तो आप ये देख सकते हैं कि इसका पार्ट नंबर है PQ31। सॉरी, PQ37। आप ये देखेंगे कि ये इसका चार्जर का DC जैक है और इसके आगे दो PL हैं, PL8 और PL10। उससे आगे एक मॉसफेट लगा हुआ है जो है PQ36। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ मदरबोर्ड पे इसका PQ36। ये जो इसका छोटा सा मॉसफेट लगा हुआ है, ये पहला मॉसफेट आपको नज़र आ रहा है, ये है इसका PQ36। ठीक है, तो उससे आगे ये PD9 है, ये इसका मदरबोर्ड का PD9 है। ठीक है, और उससे आगे है मॉसफेट PQ37। तो ये रहा इसका PQ37। तो अगर इससे आगे है करंट सेंस रजिस्टर, अगर हम इसे ओपन कर देते हैं तो ये मदरबोर्ड का अगला हिस्सा अलग हो जाएगा, मतलब बाकी का हिस्सा अलग और ये इतना हिस्सा अलग हो जाएगा। मतलब चार्जर से यहाँ तक वोल्टेज रहेंगे और हमें आसानी से पता चल जाएगा कि इसमें भी शॉर्टेज है या नेक्स्ट लेवल में। अगर नेक्स्ट लेवल में हो तो थोड़ा सा मेहनत करने के बाद यहाँ मिलेगी, क्योंकि ये मैंने PQ37 को निकाल दिया। तो अभी हम देखेंगे कि इसमें टेस्ट करके मैं अभी इसे पावर लगाता हूँ मदरबोर्ड को। आप देखेंगे कि इसमें स्टिल शॉर्टेज है। इसका मतलब है यहाँ तो इसका पहला PQ36 मॉसफेट शॉर्ट है, यहाँ इसका प्रोटेक्शन डायोड शॉर्ट है। तो मैं इसे अभी मल्टीमीटर से चेक कर लेता हूँ, ये सामने से पता चल जाएगा। मतलब इसकी आगे शॉर्टेज नहीं है, ये तो डायोड ठीक है। और अगर आप देखेंगे कि डायोड का जो पैड है वो पिन नंबर 1 से है मॉसफेट के PQ36 के, ये है। तो मैं इससे अभी मॉसफेट चेक करता हूँ, इसमें शॉर्टेज नहीं है। अगर इन दोनों में नहीं है तो फिर कहाँ है?
मसला ये है, इसका कुछ कैपेसिटर साथ लगा हुआ है, इसमें PC29 के साथ है, मतलब PL, दोनों PL को चेक करेंगे हम। मैं आपको बता देता हूँ, बल्कि दिखा भी देता हूँ। ये मॉसफेट ठीक है, ये डायोड भी ठीक है इसका, ये PQ36 भी ठीक है। अभी हम चेक करते हैं कि शायद इसके साथ ये PL के साथ कैपेसिटर, वैसे शॉर्टेज का पता चल जाना चाहिए था अगर ये भी होते, तो फिर भी हम PL को GND के साथ कनेक्ट करके देख लेते हैं। अगर ये ना हुई तो फिर DC जैक को उतार के देखेंगे। तो इसमें मैं फ़िलहाल PL को देखता हूँ। इसमें जो PL हैं वो ये वाले हैं मदरबोर्ड के, ये इसमें PL लगे हुए हैं DC जैक के पास। तो मैं इन्हें GND के साथ चेक करता हूँ, ग्राउंड के साथ। ये दोनों PL शॉर्ट दिखा रहे हैं, ये भी और ये भी, मतलब ये तो बिल्कुल DC जैक के पास है। तो मैं DC जैक को देखते हैं, DC जैक DC जैक निकाल दिया। ये तो ऐसा लग रहा है जैसे DC जैक में प्रॉब्लम है। तो मैं खाली DC जैक को पावर सप्लाई लगा के देखता हूँ। ये देखिए, ये असल में इसका DC जैक ही शॉर्ट है। मेरा ख्याल है ये दोनों सेम ही हैं जी। तो मैं इसे लगा के देखता हूँ कि और DC पावर सप्लाई की कंडीशन। ठीक है, नॉर्मल है। मतलब ये DC जैक हम सेल भी करते हैं। अगर आप पाकिस्तान में हैं, किसी शहर पाकिस्तान की किसी सिटी से हैं, तो ये DC जैक आप हमसे मंगवा भी सकते हैं। अगर आप किसी दूसरी कंट्री से हैं तो हम आपको होल सेल पर भेज देंगे। ये शिपमेंट चाइना से भेजेंगे और वो इंशाल्लाह आपको डिलीवर हो जाएगी। तो मैं सबसे पहले इसका मॉसफेट लगाऊंगा। जो मैंने उतारा है वो है PQ37। अभी हम इसे नया DC जैक लगा के देखते हैं। PL को चेक करें, ये शॉर्ट है, नॉर्मल है। मतलब ये प्रॉब्लम DC जैक की थी। अगर आप देखेंगे तो DC जैक में किसी किस्म की कोई वायर इसकी डैमेज नहीं है, कोई हीट अप नहीं हुई। तो चलो मैं इसे पावर लगाता हूँ। अभी इसकी LED ग्लो कर गई है, अगर आपको दिख रही है तो, मतलब इसमें पावर आ गई है। तो मैं अभी इसका जो पावर का बटन खोल देता हूँ। ये पावर ऑन हो गई है इसकी।
और अगर आप पावर सप्लाई पे देखें तो इसकी जो रीडिंग है वो 0.56, मतलब मदरबोर्ड ऑन हो गया लेकिन इसमें भी रैम नहीं लगी। तो अभी हम इसका डिस्प्ले भी चेक कर लेते हैं, ये डिस्प्ले भी दे रहा है या नहीं। डिस्प्ले इसका आ गया है और डीसी पावर सप्लाई जो है वो 0.7 0.63, तो इसमें हीटिंग वगैरह नहीं लगा हुआ। तो मतलब इसमें जो प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो गई है। इसकी डीसी जैक की प्रॉब्लम थी। नॉर्मली इसमें प्रोटेक्शन डायोड, कैपेसिटर, यहाँ पे मोसफेट शॉर्ट होता है। प्रोटेक्शन डायोड जो है मैं आपको एक मरतबा दिखा देता हूँ कि वो है कौन सा। ये जो इसका डायोड है ये इसका प्रोटेक्शन ही है। ये डीसी जैक के बिल्कुल पास फर्स्ट सेकंड मोसफेट के साथ लगा होता है, या फर्स्ट मोसफेट से सम टाइम पहले लगा होता है। इसका जो काम ये है कि मदरबोर्ड को प्रोटेक्ट करना है। अगर अचानक 24 वोल्ट से ज़्यादा या इसके अबव आ जाएं तो ये जो है डायोड ये बर्न हो जाएगा और जो है वोल्टेज पास नहीं होंगे और आपका मदरबोर्ड महफूज रहेगा। ये है इसका प्रोटेक्शन डायोड। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर आपको किसी किस्म की कोई मखसूस प्रॉब्लम है और वो आपसे हल नहीं हो रही तो उसके हमें कमेंट्स कीजिए, हम इंशाल्लाह उस पर वीडियो बनाएंगे। और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।